जुलाना के वार्ड नंबर 2 में रहने वाले एक साधारण किसान परिवार की बेटी सोनिया लाठर ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों अर्जुन अवार्ड हासिल कर पूरी दुनिया में हरियाणा का मान बढ़ा दिया। 12वीं तक सरकारी स्कूल में पढ़ी लिखी सोनिया लाठर ने आज राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महिला मुक्केबाजी में अपना अहम स्थान बनाया। कबड्डी और कुश्ती से खेल के मैदान में उतरने वाली सोनिया लाठर ने 18 वर्ष की उम्र में मुक्केबाजी शुरू की और रिंग में उतरने के बाद सोनिया ने पीछे मुड़कर देखा ही नहीं। सोनिया ने अपना नाम चमकाया, बेटियों को आगे बढ़ने का संदेश दिया। यहाँ तक कि अपनी हिम्मत और जुनून से सोनिया ने देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गोल्ड मेडल भी जीता और हरियाणा का नाम पूरे विश्व में रोशन कर दिया। बेटी की इस कामयाबी पर परिवार में खुशी का माहौल है। हमारे बहन ने अर्जुन अवार्ड जीता, बहुत ही कम खिलाड़ियों को मिलता वो अर्जुन अवार्ड मिला। अर्जुन अवार्ड मिला हमारी बहन को, बहुत ही खुशी है। कैसा लग रहा है? बहुत ही अच्छा लग रहा है। क्या नाम आपकी बहन का? सोनिया लाठर। हमारे घर में शादी से भी बहुत अच्छी खुशी है जी। हमें खुशी इस बात की है कि हमारी ननद सोनिया लाठर ने जो अवार्ड राष्ट्रपति द्वारा दिया गया वह बहुत ही कम खिलाड़ियों को मिलता है, अर्जुन अवार्ड, और उसे जो है मिला। हमें इस बात की ही खुशी है कि वह आगे भी इसी तरह बढ़ती रहे और भी लड़कियां इस तरह आगे जाएं और भारत का, देश का नाम रोशन करें। आपका मोनिका। किस तरह खुशी आ जाती है? हमारे घर में बहुत ही बढ़िया खुशी है जी, और मेरे सिस्टर की लड़की ने अर्जुन अवार्ड मिला। सोनिया लाठर के परिजनों का कहना है कि उनकी बेटी ने आज देश की उन सभी लड़कियों को एक प्रेरणा दी है जो खुद को कमजोर समझती हैं और कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ने से पहले ही हिम्मत हार जाती हैं। बहरहाल अर्जुन अवार्ड से सम्मानित होने के बाद सोनिया लाठर के लक्ष्य अब ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाना है। सोनिया का कहना है कि वो अपनी मेहनत के दम पर ओलंपिक गोल्ड भारत की झोली में जरूर डालेंगी। जुलाना से विजेंद्र सिंह, पंजाब केसरी टीवी। राव भोपाल सिंह द्वारा गुरुग्राम के खांडसा रोड स्थित डीएवी स्कूल में 1 सितंबर यानी रविवार को नागरिक सम्मान समारोह का आयोजन करवाया जा रहा है। इस समारोह में केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करेंगे। सुबह 10 बजे शुरू होने वाले इस कार्यक्रम में आप सभी सादर आमंत्रित हैं।